जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं सियालकोट एसी पे यूट्यूब चैनल और मैं हूं अब्दुल वहाब। नई मॉडल की फ्रिजेस दोस्तों देखने में तो बहुत अच्छी और खूबसूरत लगती हैं, लेकिन उनके काफ़ी ज़्यादा जो है नुकसानात भी हैं जो हमें बाद में पता चलते हैं और बाद में हमें फेस यानी कि डिफ़िकल्टीज यानी कि फेस करनी पड़ती हैं। इसी तरह का एक जो है दोस्तों सीन हमारे पास आया है। ये जो है ग्लास डोर फ्रिज है जो कि आजकल बहुत ही आम हो चुकी हैं। लोग उनको लेना भी पसंद करते हैं पुरानी फ्रिजों की निस्बत। तो दोस्तों ये जो है यानी कि ग्लास डोर है, इसका कंपनी से दोस्तों इसकी कीमत जो है, डोर की कीमत जो पूछी गई थी वो है तकरीबन कोई 15,000 रुपया। तो ग्लास वो बिल्कुल अकेला नहीं देते, वो पूरे का पूरा यानी कि देते हैं, यानी कि खाली डोर देते हैं। और उसका दोस्तों हमने हल क्या निकाला है, वो हम यहाँ पर स्टिकर लगाएंगे। आप भी इस तरह से यानी कि 500-700 में जो है स्टिकर लगाकर अपने डोर को फिर से दोबारा से नया यानी कि एक नई लुक दे सकते हैं। किसी भी टाइप का आप स्टिकर लगा सकते हैं दोस्तों, आपको मार्केट से आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। तकरीबन दोस्तों ये आपको 500-700 रुपये का यानी कि आम स्टिकर मिल जाएगा मोटर बाइक वाली शॉप से। और अगर आप इससे भी अच्छा और खूबसूरत स्टिकर लगाना चाहते हैं तो वो भी अवेलेबल है मार्केट के अंदर। हमारे कस्टमर ने बोला कि ये वाला स्टिकर ठीक है, तो हमने उसकी डिमांड पर यानी कि ये स्टिकर लगा दिया। तो दोस्तों ये आप बासानी यानी कि आपके पास एक हीट गन होनी चाहिए आपके पास। और आपको अगर आप खुद नहीं लगा सकते तो आप जो है किसी टेक्नीशियन से या किसी जो कि बाइक का काम करते हैं वो आपको बेहतर यानी कि अच्छी क्वालिटी के साथ लगा कर दे देंगे। बात करने का दोस्तों मकसद ये है कि बहुत यानी कि महंगी चीज़ें हैं दोस्तों, ये एक्सपेंसिव चीज़ें हैं। और उसकी निस्बत दोस्तों क्वालिटी हमें बिल्कुल ज़ीरो मिलती है कंपनी की तरफ से। पैसे हमारे से वसूल किए जाते हैं लेकिन उसके रिटर्न में हमें क्या मिलता है, ज़ीरो क्वालिटी। तो इसी तरह के केस दोस्तों हमारे पास बहुत ज़्यादा आते हैं। अक्सर हम लोग फ्रिजेज़ वगैरह के इंटरनल पार्ट्स के बारे में बात करते हैं, आउटर पार्ट्स के बारे में बात करते हैं, लेकिन दोस्तों क्वालिटी जो है दिन ब दिन नाक़स होती जा रही है और जो पैसे हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। तो दोस्तों अभी उसके बारे में तो हमारा टॉपिक नहीं है, हमारा टॉपिक तो सिर्फ अभी डोर के बारे में है। तो दोस्तों इस तरह से आप दोस्तों अपना यानी कि स्टिकर जो है इस तरह का करके इसको चिपका सकते हैं। बीच में जहाँ पर बबल्स आ जाएंगे आप वहाँ पर हल्का सा बेशक लाइटर के साथ या फिर हीट गन के साथ दोस्तों वहाँ पर थोड़ा सा गर्म करके वो बबल जो है बीच में से हवा जो आ जाती है उसको ख़त्म कर सकते हैं। देखिए दोस्तों कितनी खूबसूरती से यानी कि ये लगा है। अभी मैं आपको जब फाइनल लुक दिखाऊंगा तो आप लोग देखेंगे कि बिल्कुल डोर जो है पहचानने में नहीं आ रहा कि इतना अच्छा और प्यारा लग रहा है। तो ये अभी हमारा डोर तकरीबन ये फाइनल हो चुका है। अभी बस थोड़ी सी फिनिशिंग बाकी है साइडों से, वो आप एक नाइफ़ की मदद से, जो कि शार्प नाइफ़ हो उसकी मदद से दोस्तों आप लोग जो है ये जो स्टिकर है साइडों से किनारों से कट करें। जब वो आप लोग साइडों और किनारों से कट कर लेंगे तो आपका यानी कि बहुत ही अच्छी तरीके से जो है फिनिशिंग आ जाएगी। और कोशिश करें जो साइडें जो किनारे हैं जहाँ पर आप यानी कि किनारा ख़त्म होता है वहाँ पर दोस्तों अच्छी तरह से उसको चिपकाएँ, क्योंकि जब आपका स्टिकर उतरेगा तो शुरुआत बिल्कुल वहीं से होगी। और जहाँ पर हाथ लगते हैं मोस्टली वहाँ पर दोस्तों हल्का सा एल्फी का यानी कि 1-2 ड्रॉप जो है डाल दें, ताकि यानी कि स्टिकर वहाँ से यानी कि उखड़ना ना शुरू हो जाए। तो ये दोस्तों मैं ब्लेड की मदद से इसको बिल्कुल प्रॉपर तरीके से काट दूँगा बाद में। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी। अभी आप इसका फाइनल लुक जो है कंप्लीट देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छी लुक यानी कि फिनिशिंग में नज़र आएगा दोस्तों ये डोर जो है हमारा। तो दोस्तों अगर आप लोगों को कोई भी किसी भी किस्म का आरएसी के मतलब कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग जो है कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं, या फिर जो है डायरेक्टली जो है मुझे यानी कि ईमेल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। मेरा नंबर भी जो है बिल्कुल मौजूद है, कोई सीक्रेट नंबर नहीं है मेरा। तो दोस्तों आप लोग डायरेक्टली कभी भी पूछ सकते हैं आरएसी के मतलब कोई किसी किस्म के एरर के मतलब आप लोगों ने पूछना हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को हमारे चैनल की जो वीडियोज़ है वो अच्छी लगती होंगी। जो सब्सक्राइब यानी कि जो नए फॉलोवर्स हैं, जो नए व्यूवर्स हैं, वो यानी कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और ऑल के बटन में प्रेस कर दें, ताकि उनको हम हमारी हर वीडियो जो है बआसानी मिलती रहे। और जो पुराने सब्सक्राइबर हैं उनके लिए दिल से थैंक्स। तो दोस्तों ये फाइनल लुक जो है निकल के सामने आई है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। मिलता हूँ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।